अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल गेट सेट फ्लाई। आज हम बात करेंगे बजरीज की केयर के ऊपर कि जिन लोगों ने बजरीज पैरेट रखे हुए हैं वो उनको कैसे मेंटेन कर सकते हैं, उनकी केयर क्या है, उनकी जितनी भी सारी इंफॉर्मेशन है आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चलते हैं केज की तरफ। तो गाइस आ गए हैं हम अपने केज पे। तो आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह मेरे परिंदे कितने हैप्पी हैं और कितने माशाल्लाह हेल्दी हैं। आप लोग माशाल्लाह ज़रूर बोल दीजिएगा मेरे बर्ड्स को देख के। ये है गर्मियों का सीज़न और गर्मियों के सीज़न में अक्सर बजरी से ब्रीड नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि जब बजरीज एग ले करते हैं, मटकी में जाते हैं, तो उन्हें हीट स्ट्रोक होने का ख़तरा है। तो अगर तो आप इसका टम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, कूलिंग सिस्टम कर सकते हैं, जैसा कि मैंने ये एयर कूलर रखा हुआ है अपने बजरीज के लिए। फ़िलहाल ये मैंने अभी बंद किया है, क्योंकि कुछ लोग कमेंट्स करेंगे ये बंद है, ये ऐसे है। ये बंद मैंने इसलिए किया है क्योंकि वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो शोर आता है, इसलिए मैंने फ़िलहाल इसको बंद कर दिया है। तो अगर आप टेम्परेचर इनका कंट्रोल कर सकते हैं तो बेशक आप इनसे गर्मियों में ब्रीड ले सकते हैं, लेकिन बेस्ट सीज़न जो सा है वो अगस्त सितंबर है। जैसे हल्की हल्की सर्दी जब आना शुरू होती है या सर्दियों में आप इनसे ब्रीड ले सकते हैं। पानी आपने इनका डेली चेंज करना है। अगर आप इनका पानी डेली चेंज नहीं करेंगे तो इनमें बहुत सी बीमारियां फैलने का ख़तरा है, जिससे ये बर्ड आपका जल्दी एक्सपायर हो जाएगा। और पानी इनको हमेशा अपने मिट्टी के बर्तन में देना है, क्योंकि गर्मियां हैं। अगर आप इनको प्लास्टिक के या किसी स्टील के बर्तन में देंगे तो पानी गर्म रहेगा। अगर मिट्टी के बर्तन में देंगे तो उसका फ़ायदा ये है कि पानी लंबे अरसे तक आपका पानी जो है वो ठंडा ज़रूर रहेगा। इससे आपके बच्चे भी खुश रहेंगे, नहाएंगे, क्योंकि ये गर्मियों का परिंदा है, इस वजह से ये पानी में बहुत ज़्यादा नहाता है, खुश होता है। तो इसको पानी हमेशा आपने फ्रेश रखना है। ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह बर्ड्स की हेल्थ चेक करें। इतनी गर्मी में भी ये क्रॉस कर रहे हैं, एक दूसरे को फीड करवा रहे हैं, अंडे दे रहे हैं। उसकी रीज़न है कि मैंने इनका टेम्परेचर कंट्रोल किया हुआ है। अगर आप टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं तो आप इनसे गर्मियों में भी ब्रीड ले सकते हैं। अगर आप इनसे ब्रीड लेना चाहते हैं तो आपने मटकी का साइज़ बड़ा लेना है। छोटे साइज़ की मटकी आपने हरगिज़ नहीं लगानी, क्योंकि छोटी मटकी का नुकसान ये होता है कि जब फीमेल अंडे देती है, एग ले करती है, बच्चे आते हैं तो बच्चों के पाँव टेढ़े होने का खर्चा होता है, क्योंकि उसमें स्पेस कम होती है, जगह कम होती है। तो बड़े साइज़ की मटकी लें ताकि बच्चे अच्छे तरीके से बड़े हों, उनकी टांगों का या उनको किसी और चीज़ का मसला ना हो। कुछ लोग होते हैं जो बर्ड्स ले आते हैं, उनको सिर्फ बाजरा ही खिलाते हैं। इनको सिर्फ बाजरे पर ना रखें, इन्हें सीड मिक्स लाजमी दें, जिसमें सूरजमुखी का बीज हो गया, कनेरी सीड हो गए, बाजरा हो गया, ऐसी मतलब मिक्स सीड इनको लाजमी दें। अगर आप इनसे अच्छी ब्रीड लेना चाहते हैं, मतलब चाहते हैं कि हमारी फ़ीमेल जो सी है वो 5-5 अंडे दे, बच्चे दे, हेल्दी बच्चे हों, तो उसके लिए आपको इनको 100 फूड लाजमी देना है। हफ्ते में आप इनको 1 या 2 दफ़ा एग ब्रेड लाजमी दें, जिससे इनके जो से विटामिन है, कैल्शियम है, उनकी कमी इनकी पूरी हो। साथ रात को गंदम भिगो के रख दें थोड़ी सी, और सुबह उठ के इनको वो डाल दें। ऐसी चीज़ें जो सी सॉफ्ट फूड है ना, इनको लाजमन दें, ताकि इनके जो से कैल्शियम वगैरह है, जो विटामिन वगैरह की कमी हो जाती है, इनसे वो पूरी होती है। और फीमेल फिर जब एग देती है तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इनकी म्यूटेशन के बारे में, कि इनकी म्यूटेशन कौन कौन सी हैं, ब्लैक विंग किसे कहते हैं, लुटीनो किसे कहते हैं, टीसीबी किसे कहते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।